सर्दियाँ आते ही जो व्यक्ति दमा से पीड़ित है उनकी समस्या बढ़ जाती है। जब वो सांस लेते हैं तो सीटी जैसी आवाज़ सुनाई देती है जिसे हम व्हीजिंग बोलते हैं। कफ निकलता है जब वो खांसते हैं तो। और बहुत सारे लोगों को सांस लेने में कठिनाई का सामना करना पड़ता है। इस कंडीशन में क्या करना है, इस होम्योपैथिक मेडिसिन आस्थाविन का 10-10 ml दिन में 3 टाइम सेवन करना है। इससे जो आपके सांस लेने में तकलीफ़ है, जो आपको व्हीजिंग है, इससे आपको छुटकारा मिलता है। इसको आपको कंटिन्यू इस्तेमाल करना है।